हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल राज सरकारी जॉब 24 में। तो फ्रेंड्स, एसएससी यानी कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन 2023 ने एक और नया रिजल्ट जारी किया गया है। जी फ्रेंड्स, 2021 का नया रिजल्ट आपके सामने डिक्लेयर किया गया है, जो कि है CHSL यानी कि CHSL 10+2 लेवल एग्जामिनेशन 2021 का जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर कर दिया गया है। जो रिजल्ट है स्किल टेस्ट का रिजल्ट है, यानी कि टाइपिंग टेस्ट DEST का आपने एग्ज़ाम दिया है तो उसका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया है। यहाँ पर आप देखेंगे एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर 18 मार्च 2023 की डेट में कंबाइंड हाई सेकेंडरी 10+2 लेवल एग्जामिनेशन 2021 डिक्लेयर ऑफ रिजल्ट स्किल टेस्ट टाइपिंग टेस्ट DSET। ठीक है, तो यहाँ पर ये रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया है। बात करते हैं किस किस का यहाँ पे इसमें सिलेक्शन हो रहा है उसके बारे में। तो फ्रेंड्स, ये रहा आपका यहाँ पर ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है। सब्जेक्ट है कंबाइंड हाई सेकेंडरी 10+2 लेवल एग्जामिनेशन 2021 डिक्लेयर ऑफ रिजल्ट ऑफ स्किल टेस्ट सेट टाइपिंग टेस्ट फॉर द शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट टू अपीयर इन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। ये फ्रेंड्स, आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की जो लिस्ट है वो जारी कर दी गई है, यहाँ से आप देख सकते हैं। ठीक है, और इसका जो एग्ज़ाम है आपको 16/12/2023 को इसका जो आपका यहाँ पर जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर कर दिया गया था। ठीक है, और इसके बाद यहाँ पर जो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट हैं 1067 कैंडिडेट की लिस्ट में इनको क्वालिफाई कर दिया गया है DEST के लिए। ठीक है, और यहाँ पर देखते हैं लिस्ट थर्ड यहाँ पर प्रोविजनली रखी गई है, जिसमें अब फिर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। ठीक है, तो ये थर्ड आपका यहाँ पर देख सकते हैं, सेकंड थर्ड है, और इसके बाद जो सेकंड यहाँ पर थर्ड लिस्ट आएगी वो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के बाद वाली लिस्ट भी आएगी, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है, तीन लिस्टें आपको यहाँ पर देखने को मिल रही हैं, तो यहाँ पर देख सकते हैं। तो इसमें आपको टाइपिंग टेस्ट के लिए कितने कैंडिडेट को पास किया गया था यहाँ पर देख सकते हैं। 35,023 कैंडिडेट को टाइपिंग टेस्ट के लिए शॉर्ट लिस्टेड किया गया है, जिसमें से 4,374 कैंडिडेट को DEST के लिए DST पोस्ट जो कि DEO की पोस्ट है उसके लिए केग में, और 1511 कैंडिडेट को अपेयरिंग DEST पोस्ट ऑफ DEO अदर देन केग। ठीक है, तो इनके लिए यहाँ पर पास किया गया था। और इसके बाद टाइपिंग टेस्ट में जो कैंडिडेट हैं, ठीक है, कमीशन स्किल टेस्ट एग्जामिनेशन टोटल ऑफ 14,873 कैंडिडेट क्वालिफाइड टेस्ट। ठीक है, लिस्ट वन की जो आई है इसमें टोटल क्वालिफाइड कैंडिडेट हैं 14,873 कैंडिडेट, और यहाँ पर जो 220 कैंडिडेट हैं क्वालिफाई हुए हैं DEST की एक पोस्ट के लिए, जो कि लिस्ट सेकेंड में दिया गया है। 1,067 कैंडिडेट क्वालिफाई हुए हैं DEST टेस्ट से। केग लिस्ट थर्ड में आपको देखने को मिलेगी, जो कि ये प्रोविजनली है, फाइनल लिस्ट नहीं है। ठीक है, थर्ड वाली लिस्ट। और इसके बाद आपको यहाँ पे सभी डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई कर लिया गया है। तो यहाँ पर इन सभी कैंडिडेट को यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए बुलाया गया है। तो यहाँ पर कैटेगरी वाइज देख सकते हैं कौन सी कैटेगरी में कितने कैंडिडेट को यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट है उसमें पास कर दिया गया है, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के बुलाए जा रहा है। टोटल ऑल ओवर कैंडिडेट डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए यहाँ पर जाएंगे 14,873 कैंडिडेट। ठीक है, और जो भी कैंडिडेट यहाँ पर देते हैं इंक्लूडेड 156 एक्सपेक्टेड कैंडिडेट हु हैव बीन काउंटेड अंडर द एक्सपेक्टेड कैटेगरी अबो। ठीक है, तो यहाँ पर जो जिनका यहाँ पर थोड़ा सा रिजल्ट रुका हुआ उसकी भी लिस्ट यहाँ पर जारी की गई है। DEST केक, तो केक की कैटेगरी वाइज कट ऑफ यहाँ पर परसेंटेज ऑफ कट ऑफ देख सकते हैं। कैंडिडेट अवेलेबल कितने हैं वो यहाँ पर देख पाएंगे। टोटल 220 कैटेगरी हैं जो कि DEST DO पोस्ट के लिए है केग में, और DST DO में अदर केक भी यहाँ पर देख सकते हैं। 1,067 इसकी कट ऑफ यहाँ पर देखी जा सकती हैं। ये टाइपिंग टेस्ट की कट ऑफ भी ध्यान में रखना है। ठीक है, और इन जो कैंडिडेट हैं इनका रोल नंबर दिया गया है। तीन कैंडिडेट का इसका जो रिजल्ट है कोर्ट ऑर्डर के आदेश पर रोक दिया गया है।
इसका रिजल्ट बाद में डिक्लेयर किया जाएगा 3 स्टूडेंट का, ठीक है। और जो भी कैंडिडेट क्वालिफाई हुए हैं, जो ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको यहाँ पर शॉर्ट नोटिस के माध्यम से आपको रीजन ऑफिस फर्दर अपडेट आपको चेकआउट कर लेना है। और आपको यहाँ पर 5 पॉइंट में दे रखा है कि टाइपिंग टेस्ट में आपका जो भी सर्टिफिकेट है वो देख सकते हैं, इसमें कितने एरर हुए हैं, कितने मार्क्स आपके आए हैं, सभी आप देख सकते हैं। 23 मार्च से लेकर 6 अप्रैल 2023 तक आपको लॉगिन आईडी के माध्यम से देख पाएंगे, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं नेक्स्ट